अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज हमारे पास है TP लिंक वायरलेस राउटर 4-in-1। इसमें आप देख सकते हैं एक्सेस पॉइंट भी इसको बनाया जा सकता है, रेंज एक्सटेंडर राउटर और WPS भी इसको यूज़ किया जा सकता है। TP लिंक का ये राउटर है, मॉडल नंबर TLWR840N। 300 Mbps इसकी स्पीड है, वायरलेस स्पीड। मॉडल नंबर इसकी बाकी डिटेल है। 5 पोर्ट इसमें दी गई हैं, एक वैन और 4 लैन पोर्ट हैं। इसमें पावर का बटन है और ये स्मार्टफोन, टैबलेट, लैपटॉप वगैरह के साथ कंपेटेबल है। क्विक एवरीडे वाईफाई, 300 Mbps वाईफाई स्पीड, मीट योर डेली इंटरनेट नीड्स। मोर फंक्शन मोर है। इसको खोलते हैं और इसको देखते हैं इसमें से हमें मिलता क्या और ये कॉन्फ़िगर कैसे होगा। तो जनाब अली, ये है एज यूजुअल इसकी जनरल पब्लिक लाइसेंस गाइडलाइन नोटिस है। ये जनरल पब्लिक लाइसेंस का ये मैंने TP लिंक की क्विक गाइड नोट दिया हुआ है, अरबी इंग्लिश दोनों में। ये है जनाब अली राउटर TP लिंक का, फाइन शेप में है, डबल एंटीना के साथ। आप देख सकते हैं इसका इसमें पावर ऑप्शन है, लैन और आगे इसके वैन और आगे इसके 4 जो है लैन के पोर्ट्स दी गई हैं और ये रीसेट का बटन है। इसकी बाकी डिटेल्स इसके साथ हमें मिलती है एक केबल और ये रहा इसका चार्जर। तो दोस्तों अब इसको करते हैं कनेक्ट और केबल हमने इसमें लगाई है जनाब और ये सेट ऑन हो रहा है। जी तो दोस्तों हमने इसकी पावर ऑन की। अब हम अपने लैपटॉप पे वाईफाई को ऑन करते हैं। वाईफाई को हमने ऑन किया और यहाँ से आपके पास आ रहा है TP लिंक, ये सिक्योर्ड आ रहा है। इसका जो पासवर्ड होता है वो राउटर के नीचे लिखा होता है, जिस तरह आप इसका देखिए यहाँ से पासवर्ड और पिन लिखा हुआ है। ये इसका पासवर्ड है 77982573। इसको हमने यहाँ पे कनेक्ट किया। देखिए यहाँ पे ये वायरलेस का फुल सिग्नल उठा रहा है, इंटरनेट नॉट कनेक्टेड लिखा हो रहा है। अभी हम इसकी सेटिंग करते हैं। ये हमारे पास देखें हमने इसमें लिखा इसका एड्रेस 192.168.0.1, तो उसमें हमें यहाँ पे लॉगिन डिटेल मांगी है। जो इसकी जनरल लॉगिन डिटेल होती है वो होती है एडमिन और पासवर्ड भी इसका एडमिन होता है। इसको हम करते हैं लॉगिन। तो जनाब अली ये हमारे पास इसकी पूरी डिटेल आ गई है। इसको हम लेके जाते हैं, हमने जाना है नेटवर्क पे। जो एक्चुअली हमें ये चाहिए एज ए एक्सेस पॉइंट, तो हम इसको नाम जो रखना चाहिए वो रखेंगे। इसका नाम
प्रोफेशनल्स हमने इसका नाम रखा है। चैनल हमने इसको ऑटो दे दिया है, चैनल विथ ऑटो है। मोड जो है मिक्स चल रहा है, इसकी सिक्योरिटी कहते हैं। सॉरी, इसको मैं सेव करना भूल गया था, इसलिए इसने इसको ख़त्म कर दिया है। प्रोफेशनल इसको मैंने रखा नाम प्रोफेशनल 1, इसको किया सेव। अच्छा, जब मैंने इसका नाम चेंज किया तो यहाँ से हमारा वाईफाई डिस्कनेक्ट हो गया है, क्योंकि पहले वो आ रहा था टीपी लिंक के नाम से, अब वो प्रोफेशनल प्लान्स के नाम से आना शुरू हो गया है। पासवर्ड इसका स्टिल वही है जो मैं आपको बताया था, दैट इज़ 7798 2537। इसको हम नेक्स्ट करेंगे। ठीक है, वो वेरीफाई करना शुरू सॉरी इसको कनेक्ट किया, हम इसको रिफ्रेश कर लेते हैं। अब ये NPCC जो है, सॉरी, अब हमारा ये जो राउटर है ये प्रोफेशनल 1 के नाम से आ रहा है, प्रोफेशनल 1। हम इसका पासवर्ड चेंज कर लेते हैं इससे पहले। ये यहाँ पे आपको नज़र आ रहा है इसका पासवर्ड आप इसको कुछ भी रख सकते हैं। ये आपने सेव रखना है। लेकिन जब ये पासवर्ड सेव हुआ तो इसने वाईफाई को दोबारा से डिस्कनेक्ट कर दिया है। हमने इसमें जो है कनेक्ट किया, पासवर्ड मांग रहा है। देखिए कनेक्ट हो चुका है। और जो इंटरनेट अभी, क्योंकि हमने इसमें पोर्ट कनेक्ट की थी तो इंटरनेट का कभी इस पर नहीं आ रहा है। जी तो दोस्तों, हमारी ये डिवाइस जो हमने इंस्टॉल करी थी यहाँ पे लग चुकी है, कनेक्शन हमने दे दिया है। लाइटें देख सकते हैं इसकी ऑन है, वाईफाई की चेक करते हैं हमारे पास इसका शो होता है, समझ नहीं आता है। Connected है मेरा नेट।
और इसकी स्पीड आप देख सकते हैं। इस तरह हमारा नेट चलना शुरू हो गया। तो ये थी दोस्तों हमारी आज की वीडियो। उम्मीद करते हैं आपको पसंद आई होगी। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। अल्लाह हाफिज़।